दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके किचन के एक साधारण सा दिखने वाले चीज के बारे में बात करेंगे जिसके कई सारे फायदे होते हैं। अगर इस चीज का आप डेली प्रयोग कर रहे हैं आप अपनी बहुत सारी बीमारियों को सही कर सकते हैं। यह नॉर्मल सा दिखने वाला चीज आपको मार्केट में बहुत कम पैसों में आपको मिल जाएगा, जिसको सही ढंग से या सही समय पर प्रयोग करके आप अपनी बहुत सारी बीमारियों को सही कर सकते हैं। यह जो साधारण सा दिखने वाला चीज है, आयुर्वेद में कई सारी बीमारियों को सही करने के लिए इस चीज का प्रयोग किया जाता है। यह हार्ट को सुधारने के साथ साथ आपकी प्रतिरक्षा प्रणाली को भी सुधारने का काम करता है। आपके शारीरिक कमजोरी को, मानसिक कमजोरी को, जोड़ों के दर्द को या जोड़ों में बनी सूजन को, इन सबको सही करने का काम करता है। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो बेल आइकन और दबाकर चैनल को सब्सक्राइब फॉलो शेयर करते रहे ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें कि आप हमारी वीडियो किस गांव किस शहर से देख रहे हैं ताकि हमें पता चले कि हमारी वीडियो कहां कहां तक पहुंची है। दोस्तों बात करते हैं लहसुन के बारे में। यह मामूली सा दिखने वाला लहसुन जो है यह सिर्फ स्वाद बढ़ाने के लिए प्रयोग में नहीं लिया जाता है। आयुर्वेद में कई सारी बीमारियों को ठीक करने के लिए भी इसका प्रयोग किया जाता है। साथ ही साथ इस लहसुन में बहुत सारे विटामिन भी पाए जाते हैं। इसमें विटामिन B6, मैग्नीशियम, एल्सिन, साथ ही साथ सेलेनियम और गंधक भी इसमें भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जो आपकी कई सारी बीमारियों को सही करने का काम करता है। सबसे पहले हम जानते हैं इसके लाभ के बारे में कि अगर हम डेली लहसुन का प्रयोग कर रहे हैं तो हमारी कौन कौन सी समस्याएं सही हो जाती हैं। लहसुन खाने का सबसे पहला जो फायदा है, अगर हम डेली सुबह 2 से 3 कली कच्चे लहसुन का प्रयोग खाली पेट कर रहे हैं तो यह हमारे ब्लड को पतला करने के साथ साथ हमारे हार्ट को भी स्वस्थ रखने का काम करता है। साथ ही साथ शरीर में जमे कोलेस्ट्रॉल और ब्लड प्रेशर की समस्या को भी कंट्रोल रखने का काम करता है। लहसुन खाने का दूसरा जो फायदा है, यह स्किन रोगों के लिए बेहद फायदेमंद होता है। अगर हमारे शरीर में कहीं भी फोड़ा फुंसी हो रहा है तो अगर इस लहसुन का पेस्ट बना करके उस पर लेप लगाते हैं तो हमारे शरीर पे हुए फोड़े फुंसी जो होते हैं वह सही हो जाते हैं। तीसरा जो फायदा है, अगर हमारे सीने में बहुत ज़्यादा बलगम जमा है तो यह जो लहसुन है यह खांसी, जुकाम और जमे बलगम को सही करने का काम करता है, क्योंकि इस लहसुन में एंटीऑक्सीडेंट और एंटीवायरल गुण पाए जाते हैं। चौथा जो फायदा है, अगर हम गठिया की समस्या को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान हैं या हमें आर्थराइटिस की समस्या हो गई है तो यह लहसुन जो है उसमें बेहद ही फायदेमंद होता है। पांचवा जो फायदा है, यह हमारी प्रतिरक्षा प्रणाली को भी मजबूत बनाने का काम करता है। यह हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने के साथ साथ हमें सर्दी जुकाम जैसी समस्याओं से भी बचाने का काम करता है। छठवां जो लास्ट फायदा जो इसका है, अगर हमें बहुत ज्यादा कब्ज, गैस या एसिडिटी की समस्या हो रही है तो डेली लहसुन के प्रयोग से हमारे कब्ज, गैस, एसिडिटी की समस्या जो होती है दूर हो जाती है। तो दोस्तों आपको पता चल गया इसके फायदे के बारे में। अब इस लहसुन को हमें प्रयोग कैसे करना उसके बारे में हम जानते हैं। सबसे पहला जो प्रयोग है, अगर आपको बहुत ज़्यादा सर्दी, खांसी या आपके सीने में बहुत ज़्यादा बलगम जमा है तो आपको अदरक, लहसुन, काली मिर्च, साथ ही साथ तुलसी का पत्ता डाल करके आपको काढ़ा बना लेना है और इस काढ़े को आपको प्रयोग करना है। अगर आपका इम्यूनिटी कमज़ोर है तो आपको बारीक लहसुन कर लेना है और थोड़ा सा उसमें शहद डाल करके इसका सेवन करना है। इससे आपका इम्यूनिटी जो है वह बूस्ट होता है और बार बार आप बीमार नहीं होंगे। तीसरा जो तरीका है, अगर आप जोड़ों के दर्द को लेकर के बहुत ज़्यादा परेशान हैं या आर्थराइटिस की समस्या आपको है तो उतने समय सरसों के तेल में लगभग 2 से 3 लहसुन की कलियों को अच्छी तरह उबाल करके अगर इस सरसों के तेल को आप जोड़ों पे लगा रहे हैं तो उसके दर्द और सूजन को सही करने का काम करता है। अगला जो लास्ट फायदा है, आपको 1 से 2 कली आपको कच्चा लहसुन आपको गुनगुने पानी के साथ सुबह खाली पेट लेना है। इससे आपका पेट साफ रहेगा, आपको हार्ट की समस्या नहीं रहेगी, आपके ब्लड को पतला करने का काम करता है, आपके कोलेस्ट्रॉल को कम करने का काम करता है और गैस, अपच की समस्या को भी सही करने का काम करता है। तो दोस्तों आपको पता चल गया कौन सी समस्या में हमें लहसुन का प्रयोग कैसे करना है। साथ ही साथ जानते हैं कि कौन सा घरेलू तरीका अपना करके हम लहसुन से अपनी कौन सी बीमारियों को सही कर सकते हैं। सबसे पहला जो नुस्खा है, अगर आपको फोड़ा फुंसी की समस्या हो रही है तो लहसुन का रस निकाल कर उस फोड़ा फुंसी पे लगा देंगे तो वह सही हो जाएगा। अगर आप डायबिटीज के मरीज हैं तो सुबह कच्चे लहसुन का प्रयोग जरूर करें, इससे आपका डायबिटीज जो रहेगा वह कंट्रोल में रहेगा। अगर आपके पेट में कीड़े हैं तो कच्चे लहसुन के प्रयोग से सुबह आपके पेट के कीड़े जो हैं वह मर जाएंगे और बाहर निकल जाएंगे। रात में अगर आपका दांत बहुत ज़्यादा दर्द करने लगा है और आपके पास कोई दवा नहीं है तो उतने समय कच्चे लहसुन के साथ थोड़ा सा नमक लगा करके अगर आप चबा चबा करके खा रहे हैं तो आपके दांत का दर्द जो है सही हो जाएगा। बहुत ज़्यादा कान दर्द कर रहा है तो आप कच्चे लहसुन को तेल में उबाल करके तेल को आप ठंडा कर लें। सरसों का तेल रहे और उसको आप कान में लगभग 1 से 2 बूंद अगर डाल रहे हैं तो आपका कान दर्द जो है थोड़ी देर में सही हो जाएगा। तो दोस्तों आपको यह मामूली सा दिखने वाला लहसुन, इसके फायदे के बारे में आपको पता चल गया कि कौन कौन से फायदे में हम लहसुन का प्रयोग कर सकते हैं
और कौन कौन सी बीमारियों में हम लहसुन का प्रयोग कर सकते हैं और कैसे हमें प्रयोग करना है, तो सबके बारे में आपको पता चल गया। अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो अपने फैमिली और दोस्तों के पास शेयर करना ना भूलिए। साथ ही साथ उन लोगों के पास जरूर शेयर करें जो लोग लहसुन के बारे में नहीं जानते हैं, इसके फायदे के बारे में नहीं जानते हैं, इसको केवल स्वाद के लिए ही प्रयोग करते हैं। तो यह वीडियो जो है उन लोगों के पास जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस लहसुन से कुछ फायदा मिल सके। देर ना करते वीडियो को यहीं विराम देते हैं। जय हिंद, जय भारत।